आसंता 24 घंटा मध्य यही सब जिला को बिजुली और घड़घड़ी सह वर्षा संभावना रही। आगामी 2 दिन पर विभिन्न जिला को येलो वार्निंग जारी करा जाइछि। तेबे आसंता 2 दिन राज्य में अनेकांश बिजुली सह घड़घड़ी वर्षा होबार संभावना रही। से भली किछि स्थान में प्रबल वर्षा भी हो पारे। एणु आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षरु यही जिला गुड़िक येलो वार्निंग जारी कर किंतु यह पर राज्य में आउ विशेष वर्षा हेब नाही, जहाँकि मौसुमी दुर्बल रही पाग सुखिला और आकाश निर्मल रहा सहित 2 दिन पर तापमात्रा बढ़ियो बोली केन्द्र पक्षरु आकलन करा जाइछि। तेबे केन्द्र पक्षरु कहुଯାଇଛି वर्तमान उत्तर आभ्यंतरीण ओडिशा रे पाखापाखि अंचल उपर एक घूर्णिबलय रही। यह समुद्र पतन ठारू 1.5 किलोमीटर उच्चता पर्यंत व्यापी। तो एसहित आंध्र प्रदेश उपकूल और पश्चिम केन्द्रीय बंगोपसागर एक घूर्णिबलय रही। घूर्णिबलय प्रभाव में आसंता काली ठारू उत्तर ओडिशा समेत उपकूल आभ्यंतरीण और दक्षिण ओडिशा रे अनेक स्थान में बिजुली सह घड़घड़ी वर्षा होबार संभावना रही। तेबे केतेक स्थान में प्रबल वर्षा होबार आशंका रही। तेबे आसंता काली ठारू भद्रक, बालेश्वर, कटक, जगतसिंहपुर, जाजपुर, केन्द्रापड़ा, गजपति, गंजाम, खोर्धा, पुरी, नयागढ़, मालकानगिरी, कोरापुट, रायगड़ा, कलाहांडी, कंधमाल, ढेंकानाल, मयूरभंज आदि 19टी जिले में केतेक स्थान झड़ तोफान जनित वर्षा देखा देइछि। तेबे एथिसह गंजाम, गजपति, पुरी, कंधमाल और जगतसिंहपुर आदि केतेक जिले में स्थान स्थान प्रबल अति प्रबल वर्षार आशंका रही। तेबे यही सब जिला केन्द्र पक्षर येलो वार्निंग जारी करा जाइछि। 1 तारिख दिन यही सब स्थान में बिजुली और घड़घड़ी सह वर्षा होबार संभावना रही। कटक और जगतसिंहपुर जिले में 1-2टी स्थान में प्रबल वर्षा हो पारे। एणु यही जिला केन्द्र पक्षर येलो वार्निंग जारी करा जाइछि। तेबे यह पर राज्य में विशेष वर्षार संभावना नहीं, पाग सुखिला रहिबो और आकाश निर्मल रहिबो। मौसुमी स्थिति को अनुध्यान कले जनापड़ी 1 जून रु 29 सेप्टेम्बर पर्यंत समुदाय 133.7 मिलीमीटर वर्षा होइछि। एही समय स्वाभाविक भाव 1149.8 मिलीमीटर वर्षा होता है। मौसुमीर शेष पर्याय चली राज्य में एवं 1% कम बा स्वाभाविक वर्षा कहुपर। एपर्यंत मालकानगिरी और झारसुगुड़ा 20% रु अतिरिक्त वर्षा होइछि बोली जना।